हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बनाएंगे बोट। ओके, देखो कैसे होता है बोट। 1 2 हाफ सर्कल हो गया ना, ऐसे बोट बन गया। ओके, पहले क्या किया, उसके बाद हाफ सर्कल, ऊपर में हाफ सर्कल, बोट बन गया। ओके, हम कलर करेंगे। क्या कलर होगा? बोट का कलर ब्राउन कलर होगा। ओके, ऊपर में येलो कलर होगा। ओके, इसका अंदर ब्लैक कलर होगा। ब्लैक बॉर्डर देंगे। हो गया। बोट बन गया ना। पानी का कलर करेंगे। क्या कलर होगा? ब्लू, स्काई ब्लू होगा। ओके, बोट बन गया। ओके स्टूडेंट्स, टच देंगे डार्क ब्लू। बोट रेडी। ओके स्टूडेंट्स, बोट रेडी हो गया। ओके, तुम लोगों को करने पड़ेगा घर में। ओके, नो